डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। अरे यार पप्पा तू का करा था? कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो। आगे पप्पा। अरे वहाँ का अरे यार हमरे भी कहाँ साइड। अरे तुम नहीं आओ, नहीं आओ। तोसिया नहीं पे कोई पाई का। अरे तो कम से कम रहे तो शांत रहा करो। आया है यार यार। अरे अंदर आ दूसरे। कौन सा खांसी है भाई? इनका खुजली खांसी है। इधर आओ, इधर आओ, बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा हूँ यार। आओ आओ आओ। का बताई यार ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना एकदम से चुपान रहा। अरे यार इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे पापा उतरो यार। अरे ऊपर आ, कहाँ चले गए हो यार? जैसे बहुरान हो तू। खसिया हुए रे। खसिया नहीं, चलो ऊपर चलो, ऊपर चलो, चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ। जा अंदर घुस रहो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ बड़ी। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? पीछे का पड़ा हो? अरे यार कहाँ से आई गई खसिया यार? हमरे आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो, आपको बैठो। एकदम से यार का पौरान में एकदम से अस्पताल में पूरा नहीं खांसी बना लीजिए, एकदम दिमाग खराब करके रखिए। ये आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब बाहर निकालो, हम खाने दो। माफ कर दे बहन। ये बाहर निकालो। लेटो लेटो। लेटो यार तुम यार। ये यार, डॉक्टर साहब पकड़ को कि ना पकड़ को, एकदम पागल। अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान की है। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। यार कौन है? कहां निकाल? छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहां गए बप्पा? अरे यार उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। नीचे मत लो। कहां है? अरे वो कार पे है यार। पापा तू तो बहुरान है यार, नहीं ले भाई भाई उड़ा था। तो मेरा हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार कहाँ से पप्पा? अरे यार वहां है, कहां करा? यार पप्पा उतारो यार, तू इन्हें लेके कहाँ कहाँ भाग जा।